जैसे कि पता लगा ये बेरिंग नीचे का स्टक हो गया है। 7-8 साल हो गए शायद इसको, या 10 साल हो गया होगा, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम खोल रहा हूँ मैं। और मैं ले आया WD-40, इसको सोक करके रखेंगे। और थोड़ा ग्रीस ले आया और गियर ऑयल ले आया। तो करना यह है, इसको सोक करेंगे। ये पूरा जब फ्री हो जाएगा इसको साफ़ कर देंगे, निकाल देंगे चीज़ें, और शायद गियर ऑयल लगा के थोड़ा फ्री करेंगे, उसको भी साफ़ करके ग्रीस डाल देंगे। ये इसका प्रोसेस है। दूसरा बेरिंग ठीक ठाक है। नॉर्मली बेरिंग चेंज करते हैं तो दोनों चेंज कर देते हैं एक साथ, बट मैं अभी खाली ये चेंज करूँगा और ठीक कर दूँगा इस पंखे को।